हेलो गाइस, कैसे हो आप? सब ठीक हो? मैं बढ़िया हूँ, बढ़िया रहना। तो गाइस आज मैं आया हूँ, आप कह रहे थे ना पार्ट 3 बनाओ बच्चों का शमशान घाट में। तो आज मैं आया हूँ कब्रिस्तान बच्चों के। शमशान घाट बोल बैठा हूँ, कब्रिस्तान है। गाइस आवाज आती है। ये सारा बिल्कुल कब्रिस्तान है पूरा। सोने की आवाज आ रही है बच्चों की। शायद आपको आ रही नहीं आ रही, बताना मुझे। गाइस आपको आवाज आ रही है नहीं, बताना गाइस। गाइस वहाँ पे कोई है, कोई तो है। गाइस कुछ तो है वहाँ पे, कुछ तो है वहाँ पे। कौन है यहाँ पे? कौन है? कौन है? कोई तो है वहाँ पे। बस वहाँ पे कुछ तो था भी। देखो आपने पेड़ पौधे जो पौधा पौधा हिल रहा था ना भी, नहीं हवा थी या पता नहीं कुछ था। तो कोई है वहाँ पे? कोई है? कौन है वहाँ पे? बोल कैसे अभी आपने देखा तो, और यहाँ पे तो कुछ तो था। मैं वहाँ पर चला गया ऊपर, यहाँ पे कुछ तो था अभी। कौन है वहाँ पे? गाइस आपने वहाँ पे देखा होगा, कुछ तो था वहाँ पे ना। मोटर। गाइस चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना। यहाँ पे कुछ तो था। बस बच्चों की मौत हो रही है यहाँ पे, तो कब्रिस्तान है। होगा तो बिल्कुल पक्का है। आपने बोला था इसलिए मैं आया था आज फिर।